यक्ष क्या हो गया आपको? मुझे बुखार है। बुखार हो गया? हाँ। हैं? कैसे? चिप्स खाए थे और कुछ नहीं। आइसक्रीम? आइसक्रीम। आइसक्रीम भी खाई थी? हाँ। फिर तभी हुआ ना, फिर पहले गला खराब हो गया, हाँ। फिर पता नहीं क्या हुआ। पता नहीं क्या हुआ। तो अब दवाई कौन सी लाए हो फिर आप? जेली, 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 जेली। और साथ में अदरक और नींबू। अदरक और नींबू लाए हो? हाँ। हैं? हाँ जी। तो फिर ये पीनी भी है, ठीक है दवाई? कौन सी? जेली। हाँ, अदरक और नींबू वाली भी पीनी है। अरे अदरक से मिर्ची लगती है, नींबू से। अदरक से गला ठीक हो जाएगा ना? फिर मिर्ची भी तो लगती है। वो थोड़ी सेकंड के लिए लगेगी ना। गुड़िया क्या कह रही है आपको? तो कह रही है। कुछ तो कह रही है। मेरे साथ खेलो, भैया मेरे साथ खेलो, ये पूछ रही है। आप खेलते हो? बोल रही है पंजा खेलो भाई। पंजा खेलो भाई। तो आप खेलते हो? हाँ खेलता हूँ। हैं? हाँ खेलता हूँ। हाँ हाँ। हाँ, दिखाओ। आप हार जाओ या करो ना, वो छोटी है आपसे, आप उसे जिता दिया करो। अब वो हार गई और मैं जीत गया। और क्या? ओह, ओ यक्ष हार गया। मैं जीत गया। हाँ। आप क्या करती? टावर बना दिया है यक्ष ने दवाइयों का तो। हाँ। हाँ। और ये वाला टावर रख दूँ? नहीं, वो टूट जाएगी ना फिर वो। क्या? मैंने उल्टा डब्बा खोला था। ये वाला। और ऐसी सोची जब में मिर्ची। ओके।